রাতের অন্ধকারে পরপর সোনার দোকান সহ একাধিক দোকানের সামনে লাগানো সিসিটিভি ভেঙে দেওয়া হল বেলুরের গিরিশ ঘোষ রোডের ঠাকুরন ঘিরে তীব্র ছড়িয়ে পড়ে আতঙ্ক স্থানীয় ব্যবসায়ীরা তাদের আশঙ্কায় এলাকায় বড় ধরনের অপরাধমূলক কার্যকলাপ ঘটনার উদ্দেশ্যে পরিকল্পিতভাবে এই ছক করা হয়েছিল এলাকার সোনার দোকান ওষুধের দোকান চারিদিকেই সিসিটিভি ক্যামেরা ঢেকে দিয়ে ভেঙে দিয়ে তারা একের পর এক দোকানে চুরি করে সিসিটিভির ওই ফুটেজে ব্যবসায়ী পুলিশের হাতে তুলে দিয়ে বেলুর থানায় লিখিত অভিযোগ দায়ের করেছেন ঘটনায় পুলিশের তদন্ত হয়েছে সিসিটিভি ফুটেজ দেখে দুষ্কৃতীদের চিহ্নিত করার চেষ্টা চালানো হচ্ছে ये कैमरा हम लोगों का पूरा गली का तोड़ दिया गया है जबकि अगर हम लोगों का कोई पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ किसी पार्टी का समर्थन किए हो कुछ हुँ, अगर हम लोग अपना यहाँ पे व्यवसाय आज नहीं कर पाएंगे आज पूरा यहाँ पे ये यह, जिस तरीके से देखिए आप आसनसोल में किया गया है हम लोग कैसे सेफ हैं आपका तो सुने का हाँ वही हम बता रहे हैं कि आप ये सोचिए कितना वैल्यूएबल आइटम हमारे यहाँ पे है इस तरीके से पहले कैमरा तोड़ दिया गया बाद में कुछ भी हो सकता है तो हमारे पास तो कोई एविडेंस नहीं है तोड़ा आपको क्या लगता है? मेरे को तो ब, बता नहीं सकते हैं ये तो सिलेक्शन तो के पीछे मे भी पॉसिबल मे भी पॉसिबल बड़ा कुछ कर, करने का बड़ा कुछ करने का हो सकता है आप लोग लगाए थे हाँ ये हमारा पर्सनल कैमरा लगा तीन कैमरा है दो अंदर है एक बाहर है बाहर का तोड़ दिया गया है और पूरे गली का तोड़ दिया गया अगर कल को कोई भी हादसा लगभग पाँच छह कैमरा तोड़ा गया है लगभग नहीं हम मेरा एक ही सिंगल वन कैमरा टूटा है क्योंकि मेरा दुकान का बाहर में में तो तोड़ दिया गया है। नहीं रास्ता में नहीं उसका एविडेंस भी है हमारे पास में सीसीटीवी फुटेज भी है उसमें दिख रहा है और इतना हा, हाई पे लगा हुआ था पोल के ऊपर में कि हाथ से नहीं तोड़ा जा सकता है कम से कम कैमरा था वो भी तोड़ा गया है बारह चौदह फुट ऊपर कैमरा लगा हुआ था तो ये साधारण तरीके से नहीं सुनियोजित तरीके से इसको अंजाम दिया गया है यहाँ पे तो स्कूल है बहुत सारे स्कूल भी है हाँ बगल तो में ही हमारे बगल में लड़का है, लड़की सब बच्चे लोग आते हैं सब बच्चे है। उसको भी कुछ अटैक हो सकता है क्या अब ऐसे तो हम नहीं बोल सकते हैं कैमरा तोड़ने का मूल उद्देश्य क्या होगा मूल उद्देश्य हो सकता है धमकाना लोगों को दहशत फैलाना जबकि हम किसी से हमारा कोई किसी भी तरीके का पुलिस को नहीं नहीं बताए हाँ? को हाँ पुलिस को जाना है पुलिस पुलिस को रिपोर्ट हम किए हैं थाना में रिपोर्ट जाके हम किए हैं क्योंकि तो उसमें जो लोगों ने किया हुआ है वो सब लोकल के ही लोग हैं बाहर के नहीं है पहचान रहा है हाँ? क्या है क्या क्या नाम अब नाम तो प्रॉपर वे में हम नहीं बता सकते हैं लेकिन फोटो से देख के पहचान के लोकल हाँ सब लोकल के ही बाहर के नहीं क्या चाहते हैं हम चाहते हैं कि इसके ऊपर अंकुश लगे सरकार इस पे एक्शन ले स्ट्रिक एक्शन ले अगर व्यापारी लोग सुरक्षित नहीं है तो फिर कैसे चल पाएगा आप बताइए माने असुरक्षित महसूस कर रहे हैं आतंक में है बिल्कुल डरे हुए हैं बिल्कुल आपका नाम सुरज सिंह ओनर ऑफ कृष्णा ज्वेलर्स होती दादा की घटना घटी थी कैमरा भांसे माने की ये हमरा सबई मिलेkhane सोना व्यापारी আছে আম মানে আমার ওষুধ তারপরে আগে ঠাকুরনপুকুর এলাকা ইউনিয়ন সমিতি আছে আমরা সবাই মিলে মানে এখানে ক্যামেরা লাগিয়েছিলাম মানে ন দশটা ক্যামেরা আমরা সব মিলিয়ে লাগিয়েছি যতজন আমরা নিজের পয়সা থেকে লাগিয়েছি মানে এখানে সেফটির জন্যে মাঝে সাঝে যদি এখানে কোনো অঘটন ঘটে তাহলে পুলিশে এসেও আমাদের ক্যামেরা চেক করতো কোনো বাইক চুরি হতো ইয়া কিছু ঘটনা ঘটতো ওরা এসে দেখতো হঠাৎ কালকে আমি দোকানে এসে দেখছি কি ক্যামেরাগুলো নেই তারপরে আমি সিসিটিভি ফুটেজ বার করেছি বার করার দেখলাম রাত্রি ওই মোটামুটি বার বারোটার কাছাকাছি তিন চারটে মিলে সব ক্যামেরা তিন চারটে লোক মিলে সব ক্যামেরা ভেঙে ভাঙছে একটা একটা করে মনে কোনো অঘটন না কিছুই হতো না আর যদি কিছু কিছু হতো পুলিশ ওখান থেকে বার করে ইনকোয়ারি করে ওদেরকে ধরে নিত আপনি কি মনে করছেন আমার মনে হচ্ছে কি আগের টাইম কোনো বড় অঘটন ঘটতে পারে এর আমি আমাদের যে সিএম আছে মমতা ব্যানার্জি আমরা ওনাদের কাছে হাত জোড় করে রিকোয়েস্ট করছি আপনি দিদি আমাদেরকে বাঁচান এই দুষ্কৃতিরা কি আগেও চিহ্নিত হয়েছে যে কারা ছিল হ্যাঁ আমি আমরা তো চিনি ওদেরকে তিন চারটে ছেলে একজন এখানে থাকে একজন ওই রোডে থাকে তিনজনকে আমরা চিনি হ্যাঁ আট দশটা ওদের ওপরে এন্টি সোশ্যাল কেস আছে ক্রিমিনাল কেস আছে পুলিশকে জানিয়েছি কমপ্লেনও জানিয়েছি এফআইআর করেছি আমরা হ্যাঁ ক্যামেরাগুলো আমার নাম সুমিত ডালমিয়া প্রোপাইটার অফ ডালমিয়া মেডিকেল স্টোর